आज मैं लेकर आया हूँ 3-in-1 स्टीमर। तो आप ये देख सकते हैं। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। ये आपको 3 कलर में देखने को मिलता है, ग्रीन, ब्लू एंड पिंक। और इसका प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये 699 में बिक रहा है, लेकिन मैं इसको ख़रीदा हूँ 240 रुपये में। तो आप भी ऐसे डिस्काउंट में प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो इस चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं इसका अपडेट देता रहता हूँ, और जो भी लेटेस्ट ऑफ़र आएगा मतलब इस प्रोडक्ट के लिए, वो डिस्काउंट वाला लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जो भी है, इसको मैं पहले अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। बक्से का कोई ज़रूरत नहीं, इसको फेंक देते हैं। अब देख सकते हो इसमें 3 अटैचमेंट दिया हुआ है। ये जो हेड है वो जिस तरफ आप रोटेट करेंगे उस तरफ उसका स्टीम जाएगा। इसको ऐसे दबाने से अटैच हो जाता है। जब जिस तरफ इसको रोटेट करेंगे उस तरफ इसका स्टीम जाएगा। और ये वाला है नोज़ के लिए, ऐसे लगा कर आप यूज़ कर सकते हैं। और जो लोग फेस पैक यूज़ करते हैं उसके लिए ये वाला है। इसको ऐसे लगा के इसको ऐसे लगा सकते हैं। उसको तो रिंग है, रिंग को अंदर ऐसे अटैच करना पड़ता है। जो लोग फेस पैक लगाते हैं, जो लोग फेस पैक उन लोगों को पता ही होगा। तो ऐसे लगा के आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है, आप लोग ये क्यों ख़रीदोगे? क्योंकि अब कोविड का माहौल है, बुखार हो जाए या सर्दी हो जाए तब ये आप यूज़ कर सकते हो। इसका स्टीम ले सकते हो। लेने से आपकी तबीयत ठीक रहेगा, मतलब जल्दी ठीक हो जाएगा। कुछ दिनों से मेरे भी तबीयत ठीक नहीं था, तो ये चीज़ मैं भी यूज़ करता हूँ। और दूसरा क्वेश्चन आता है, ये कैसे काम करता है? आप ये जो ट्यूब देख रहे हो, इसके अंदर 2 मेटल है जो इस वायर्स के साथ कनेक्टेड है। जब इसमें इलेक्ट्रिसिटी दिया जाता है, 3 पिन जाके जब इसको इलेक्ट्रिसिटी दिया जाता है तो ये मेटल गर्म हो जाता है। तो जब पानी के कांटेक्ट में रहता है तो पानी गर्म होके भाप छोड़ने लगता है। तो इसी से यहाँ से स्टीम निकलता है। तीसरा क्वेश्चन आता है, जो आप इसे कैसे यूज़ करेंगे? तो हम दिखाएंगे कैसे यूज़ करेंगे। ये देख रहे हो कंटेनर, इसमें ये जो वाटर लेवल लिखा है, वाटर लेवल यहाँ तक पानी भरना होगा। उसके बाद इसको इसके ऊपर अटैच करना होगा। हम दिखाते हैं कैसे करते हैं। पहले इसको पानी लेना पड़ेगा। वाटर लेवल तक इसको पानी भर दीजिए। पानी भरने के बाद इसको मैं रख देता हूँ। और इसको इसके ऊपर ट्विस्ट करेंगे तो ये टाइटली बैठ जाएगा। उसके बाद इसको मैं इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर देता हूँ। उससे पहले मैं बता दूँ, जो आप लोगों की तबीयत ठीक नहीं होगा तो इसके साथ आप विक्स वेपर भी यूज़ कर सकते हो। ये मार्केट में 20 रुपए में मिल जाता है। इसको आप यूज़ कर सकते हो। इसके पानी में ये थोड़ा सा लेके इसमें पानी में घोल दीजिए। उसके बाद इसको इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर दीजिए। तो
तो इसके ऊपर से स्टीम निकलेगा। स्विच देने की 2-3 सेकंड के अंदर अंदर ये चालू हो गया है। अब देख सकते हैं इसके अंदर से भाप निकल रहा है। मैं इसको बंद कर रहा हूँ। तो हमेशा ऐसे कुछ मैट यूज़ करें, क्योंकि पानी के साथ साथ ये भी गर्म हो जाता है। और इसका जो स्टीम है डायरेक्टली मत लीजिए, क्योंकि इससे आपका फेस जल सकता है। तो थोड़ा दूर से लीजिए और मेक श्योर करना, जब ये प्रोडक्ट आप पहली बार ख़रीद रहे हो तब इसको पहले इसको चला के स्टीम को नहीं लेना है, उसको गर्म पानी से अच्छी तरह धो ले लेना है, क्योंकि ये प्लास्टिक का बना हुआ है, इसलिए इसको पहले 2-3 बार धो लेना चाहिए गर्म पानी से। और इसका जो मटेरियल है ये बहुत अच्छा मटेरियल है, मतलब टूटेगा नहीं जल्दी से, और इससे हीट से ख़राब भी नहीं होता। इस प्रोडक्ट की डिस्काउंट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबाकर लाइक और शेयर ठोक दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।